हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट सनी मिर्ज़ा पटियाला से। दोस्तों, आज हमारे पास कबूतर आए हैं सेल के लिए, हमारे लक्ष्य भाई के। बहुत ही बढ़िया कबूतर है सेल के लिए, लड़ते भिड़ते कबूतर। आप कबूतरों की क्वालिटी चेक करें। सुर्खे, गलपोटिए, चांदने, मुखी, सुर्खे, बादामी, तितरे, नीले, ऑल टाइप के कबूतर हैं। सारे के सारे कबूतर सेल के लिए अवेलेबल हैं। कबूतरों की लोकेशन सोनीपत हरियाणा है। कबूतरों का प्राइस 750 रुपये है। 750 पर के हिसाब से लगेगा ये कबूतर। टोटल कबूतर 50-55 हैं। ये 50-55 कबूतर हैं। ये मस्त कबूतर एक ही टोली के। जिस भी भाई ने परचेज़ करने हो भाई से कांटेक्ट कर सकता है। हम वीडियो में नंबर मेंशन कर देंगे भाई का। बहुत ही प्यारे कबूतर हैं, जाल में छोड़े हुए अभी कबूतर ये।